नस्ल मुझे पता है लेकिन बताऊंगा नहीं। सो गाइस हम लोग कुछ हो गया, बहुत टाइम बाद आ चुके हैं वापसी। सो अब रेगुलर के लिए व्लॉग लाते रहेंगे हम लोग अच्छे से अच्छा। तो आज का हमारा टॉपिक है, हम लोग जा रहे हैं जमीन मेमन सोसाइटी। सो आज ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, हम चलते हैं अपने आज के ब्लॉग की तरफ। लेट्स गो। सो गाइस ये मेरी छोटी बहन है और आपसे ये कुछ बोलना चाहेंगी। बोले ना, क्या बोल रही हैं आप जल्दी से जाके मेरे भाई के ब्लॉग को सब्सक्राइब करें। A few moments later. अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग पहुंच चुके हैं। अब हम लोग अंदर जाते हैं, फिर देखते हैं क्या यहाँ के मामला हैं, क्या सीन चल रहे हैं इधर। ये भी एक फार्म है यहाँ पर, अंदर जाके अंदर चेक करते हैं, उसके आपको बताते हैं। Fix this, yeah. If there's something that you need to say, I know it ain't easy living inside your brain, for sure. You keep telling me that it's all okay, but I know, yeah, your silence speaks so loud. खुलवाई हम लोगों ने, पसंद आ रही है उसको देखने के लिए। अगर समझ में आए तो सौदा वौदा बनाएंगे। ये देखें, ये खुलवाई हम लोगों ने अभी। माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत प्यारी बछड़ी है। ये देखें, बहुत प्यारी चीज़ है माशाल्लाह, एवन चीज़ है। हम लोग सौदा बनाने की कोशिश करी है। ये लोगों ने 5 लाख माने हैं और हम लोगों ने 3 लाख का लगा दिए, नहीं दी, लेकिन सौदा नहीं बना। किसको पसंद नहीं कलर, ये बता। ये बड़ी प्यारी बिछड़ी है यार, मुझे भी लगा ब्लॉग। तेरे वो मुझे ब्लॉग में आते ही हंसला कर देती मछली। ये है अयान और ये हूँ मैं। हेलो गाइस, मुझे ब्लॉग मेरे साथ याद आया। मैं हमारे को ओवरव्यू देंगे मेरे छोटे भाई साहब, जिनके एटीट्यूड लेवल नंबर 1 पे और आता कुछ भी नहीं है। हाँ भाई, भाई ये कौन सी नस्ल है? मतलब ओहो भाई, अयान भाई को बड़े साइवल के बारे में पता है। माशाल्लाह से है तो बहुत प्यारी। अच्छा A1 है। और ज़्यादा मैं तेरे को इसकी पिक्चर ज़रूर मिलेगी, पिक्चर ज़रूर मिलेगी तेरे को। 4 लाख में 4 लाख देता हूँ। आज अभी बताइए कौन सी है? इसकी नस्ल मुझे पता है लेकिन बताऊँगा नहीं। क्या नस्ल है बताओ ना आप मुझे। नुकरी। ओहो, आयाम भाई की नॉलेज चेक करें। ऐसा लगता है गायों की जनरल नॉलेज करके आए बड़े साइंटिस्ट हूँ। ओहो भाई, गायों का साइंटिस्ट है माशाल्लाह। प्रिंट चेक करें आप लोग, क्या प्रिंट है। वहाँ पर वो कोने में हमारे को एक बछड़ी पसंद आई है, ये पांडा वाली जो आपको दिख रही है, ब्लैक एंड वाइट कलर की। वहाँ पर जाते हैं, उसको देखते हैं। पांडा हमारे को पसंद आई है, एक पांडा प्रिंट में बछड़ी है, ये हमारे को पसंद आई है। इसके रेट वेट पूछते हैं, अगर सौदा बनता है तो आपको इसका भी बताते हैं आपको।
close till I get up. Time is barely on us. कोई एक और पसंद आ रही है, इसका सौदा करके देखते हैं, अगर बना तो ठीक है, वरना यहाँ से भी आगे बढ़ेंगे। फिर ये रेट पूछिए, ये लोग रेट तो आसमानों पे बात कर रहे हैं। होने जा रहे हैं हुसैन किटल फार्म पे, यहाँ के आपका जानना दिखाते हैं। I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And ऐसे हम लोगों ने ये खुलवाई है, ये निकल गई, ये रह गई आई, ये हम लोगों ने ये निकाली है, पूरा नचा दिया, पूरा नचा दिया। मछली चेक करें, मछली ये हम लोगों ने निकाली है। फिर क्या बोले ना आप? ये मेरी पसंद की चीज़ है। आपकी पसंद की चीज़ है, नस्ल तो बताओ पहले कौन सी है? आपने तो पूरी बायोलॉजी की है ना जानवरों की, आप बताओ नस्ल कौन सी है? मैंने कोई ज्योग्राफी करी है मैंने। हाँ इधर आओ ना, मैं ज्योग्राफी की कुछ अभी थोड़ी देर पहले आपने बोला है हमारे को, बताओ क्या नस्ल पसंद की चीज़ ऐसी मुझे पसंद है ना, बछड़ी है हमारे। यूनिक चीज़ है, आपको दिखाता हूँ, ये देखें, यूनिक चीज़ है माशाल्लाह, माशाल्लाह कुदरत देखे अल्लाह की। चलो चलो चलो, ये देखें हमारे एम घुमाते हुए, माशाल्लाह। अभी इसके साथ साथ हमने गैलरी भी खुलवाई है, भी एक पसंद आई है माशाल्लाह, प्यारी है, चंचल मछली है माशाल्लाह। अपने घर की तरफ रवाना हो रहे हैं। we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on